कहाँ जाएगा? स्विमिंग करने जाना है? चलो चलो, कपड़े लो, टॉवल लो मम्मी से। हाय फ्रेंड्स, अब हम लोग त्रिवेणी घाट जा रहे हैं, उसके बाद नीर फॉल जाएंगे। यहाँ से हम लोग का डे सेकंड चालू है। ध्यान से गाड़ी भैया त्रिवेणी। त्रिवेणी घाट आ गए हम लोग और देखते हैं अब आगे कैसे होता है। क्या बेटा? वाओ, चले नाने।
भैया 4 दे देना टिकट। 20 रुपये दे रहे भैया। चेन दूँ? 20 रुपये। हाँ दे रहा हूँ, दे रहा हूँ। टी-शर्ट दे रहा हूँ। जो ट्रांसफर है हम चलना चाह रहे हैं नहाने। नहाएगा झरने में? नाम का वो चलना वो चलना है। ऊपर नहा रहे हैं। बाबू लोग ऊपर नहा रहे, चलो ऊपर नहा रहे हैं। बहुत हाई एरिया पे है। झरने का आवाज़ आ रहा है बहुत अच्छा यहाँ पे, और काफ़ी अच्छा व्यू है। हवा भी चल रही है यहाँ पे। चलो बेटे चलो देखो चलो।
बाबू तूने मम्मी का दुपट्टा पहन लिया? तू मम्मी का दुपट्टा पहन गया, फॉरनर बन गया। हाँ और पहन कर वो स्टॉल पहन कर चल रहे हैं। मैं तो मत बैठा हूँ। लुंगी डांस करके दिखा। लुंगी डांस आता ना तेरे को? चल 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 जल्दी से तो मैं खोल लूंगी, मेरी लुंगी है। वापस मन कर रहा है यार, वापस से नहा लेते जा करके, मज़ा आ गया नहा करके। क्या टेंशन मेरे रास्ते। गाड़ी छोड़ दी हमने, ट्रैफिक बहुत जाम था यहाँ पे। आधा घंटा हो गया मैं, तो हमने गाड़ी छोड़ दी है और अब हम ब्रेकफास्ट लेने जा रहे हैं। सॉरी ब्रेकफास्ट तो हो गया, अब डिनर लेने जा रहे हैं। हाँ तो डिनर ही हो गया, अब हमारा फिर क्या रात को फिर क्या खाएंगे? ब्रेकफास्ट नो डिनर। अब ना तो लंच का टाइम रहा ना डिनर का टाइम रहा, तो डिनर ही हो गया। तो डिनर लेंगे, अब बस थोड़ा सा एक्सप्लोर कर लेंगे, कोई आश्रम देखेंगे बढ़िया, योगा सीखेंगे, किसी विदेशी टूरिस्ट से योगा सीखेंगे और एक्सप्लोर करके सीखेंगे। वाइफ मारने वाली है मेरे को। ये देखिए दिखाता हूँ मैं आपको, जाम बहुत तगड़ा लग रहा है, पूरा जाम हो चुका है। जितनी देर हम जाम में फंसे रहते उतनी देर में हम पहुंच जाते हैं तक। ऑलमोस्ट 45 मिनट से ज़्यादा हम जाम में फंसे थे और मुश्किल से 1 किलोमीटर का रास्ता ही है। 1 किलोमीटर के लिए हम ऑलरेडी 45 मिनट वेट कर चुके हैं। इससे ज़्यादा वेट करना बेवकूफ़ी होगी। काफ़ी अच्छे रेस्टोरेंट है। हम इंडियन फूड ही खाएंगे, लेकिन हमने कुछ खाया नहीं है सुबह से। और कल हमने काफ़ी बाहर का खा लिया था, चाइनीज़ और इटालियन खाया था कल। और चाइनीज़ भी कुछ अच्छा नहीं था, इटालियन फूड अच्छा था यहाँ का। चाइनीज़ में मज़ा नहीं आया, तेल बहुत था चाइनीज़ के अंदर। तो अभी देखते हैं, बाकी सबको गाड़ी में छोड़ दिया। हम दोनों निकले घूमने के लिए मार्केट में। काफ़ी अच्छी मार्केट है और एक रोड के साइड बसी हुई है, दोनों मतलब दोनों साइड दुकान है बीच में, और छोटे छोटे मंदिर है 2-3। एक मंदिर ये है, दोनों साइड मंदिर है, इसमें जा रहे हैं। छोटी सी गली है, मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से गली आएगी। रोड पूरा ज़्यादा नहीं खा सकते बाहर का, तो 2 दिन में पक गए। यहीं से कल हमने बाइक ली थी, एक्टिवा ली थी कल यहीं से, और यहीं पे हमको रेस्टोरेंट अच्छे दिख रहे थे। हम यहीं से लेंगे अभी रेस्टोरेंट में, देखते हैं बाकी सब आ जाए उसके बाद फाइनल करेंगे। ये चालू नहीं किया अभी डिनर? कितने बजे चालू होगा? है 8 बजे।
8 बजे 5 बजे तो कुछ खाने को नहीं मिल रहा है यहाँ पे। मिल रहा है सैंडविचेस मिल रहे हैं। सैंडविच या चाउमीन तो कोई खाएगा नहीं, तो उससे अच्छा है कि हम देखते हैं रेस्टोरेंट ढूंढ रहे हैं, कोई ना कोई रेस्टोरेंट मिल जाएगा। क्या खा रहा बाबू? कुल्फी। रिकॉर्डिंग वो भी पिला में अब हम एक्टिवा ली थी वापस, उसको देने जाएंगे।